हेलो वन सो ये है इन्फिनिटी एक्सप्लोजन बॉक्स एंड ये मैंने अपनी मॉम के लिए बनाया था। और ये बाहर से कुछ इस तरीके का दिखता है और इसे ओपन करने के बाद ये इतना अच्छा लगता है। आप इसके अंदर कोई भी डिज़ाइन अपने मर्ज़ी से डाल सकते हो। मैंने कुछ इस टाइप का बनाया है और इसमें मैंने शायरी भी लिख दी है। मेरी मॉम को तो बहुत ज़्यादा पसंद आया। आप भी इसे ट्राई करो और अपनी मॉम को गिफ्ट करो या डैड को, किसी को भी बना करके गिफ्ट करो। उन्हें भी आपका ये गिफ्ट ज़रूर से पसंद आएगा। ओके बाय, सब्सक्राइब फॉर मोर।